बिल्ली रास्ता काट गई, तुम्हारा हृदय धड़कने लगा, काली बिल्ली रास्ता तो कुछ। अब उसमें श्यामा श्याम देख के प्रणाम करके चल दो, तो बिल्ली की पंक्तियां काट जाए तो क्या फर्क पड़ता है? कुछ नहीं, अरे कुछ नहीं, मान लो तो विघ्न। सबसे पहला विघ्न तुम्हारी मान्यता से पड़ा, तुम्हारा हृदय घबरा गया। जा रहे थे मुकदमा, आज तारीख थी, बिल्ली काट गई, तो मतलब हार नहीं है, निश्चय हो गया ना। हारो यदि तो तुम्हारी दुर्दशा तो